दोस्तों आपको बता दें कि दुनिया के 15 चुनिंदा देशों में बुलेट ट्रेन की सर्विस सेवाएं उपलब्ध हैं, जो कि लगभग 2027-28 में भारत में भी चलने की पूरी संभावना है। आपको बता दें कि जापान ने भारत को 2 बुलेट ट्रेन फ्री में दोस्ती के तौर पर दिया है। इन बुलेट ट्रेन की कीमत लगभग 650 करोड़ के अराउंड है कि दोनों देशों के संबंध अच्छे बने रहें। और ये बुलेट ट्रेन भारत के मुंबई टू अहमदाबाद तक चलेगी। और आपको बता दें कि ट्रैक बन के पूरा तैयार हो चुका है और जहां पर मुंबई से अहमदाबाद तक की दूरी को तय करने में 7 से 8 घंटे लगते थे, वहीं 2 से 3 घंटे लगेंगे बुलेट ट्रेन के द्वारा। ये बहुत खुशी की बात है कि हमारे भारत में भी बुलेट ट्रेन चलेगी।